मेरी बच्ची, कोई स्वर्ग से आवाज लगा रहा है तुम्हें। स्वर्ग में बैठे आपके अभिभावक देवदूत आज आपसे कहना चाहते हैं, मेरे प्यारे बच्चे, मुझे तुम पर गर्व है, क्योंकि तुम हमारे कुल का यश बढ़ाने वाले बनोगे। मैं तुम्हें ढेर सारा आशीर्वाद भेज रहा हूँ, जो तुम्हारी सहायता करेगा उस लक्ष्य को प्राप्त करने में जो परमात्मा ने तुम्हारे लिए चुना है। मेरे प्यारे बच्चे, वह आपके अपने ही हैं, जो स्वर्ग से आपको इस तरह से संदेश पहुंचाना चाहते हैं। मैं महादेव तो सिर्फ माध्यम हूँ, क्योंकि वह आपका उज्जवल भविष्य देख रहे हैं। वह आपकी सफलता को देख रहे हैं और आपके उन कामों को देख रहे हैं जो आप सिर्फ धर्म के लिए कर रहे हैं। मेरी बच्ची, इसलिए वह आपको बताना चाहते हैं कि यह वक्त समय व्यर्थ करने का नहीं है, बल्कि कार्य करने का है। कलयुग रूपी शत्रु बार बार आपको भ्रमित कर रहा है और आपका सारा समय व्यर्थ करवा रहा है, ताकि आप उस राह से भटक जाएं जहां आपको भेजा जा रहा है। मेरे प्यारे बच्चे, आपकी उन्नति केवल आपके परिवार के लिए ही नहीं, बल्कि उन लोगों के लिए भी है लाभकारी सिद्ध होगी जो लोग आपके निकट रहते हैं, जो स्वर्ग में बैठकर आपको आशीर्वाद दे रहे हैं और आपकी उन्नति के मार्ग को खोलने का प्रयास कर रहे हैं। अगर आप भी महादेव जी पर विश्वास करते हैं तो कमेंट में हर हर महादेव लिखकर चैनल को सब्सक्राइब करना